चलो बच्चे, नाउ द नेक्स्ट इज आफ्टर द फूड चेन एंड द फूड वेब, नाउ द नेक्स्ट इज ओजोन लेयर डिप्लीशन, दैट यू हैव ऑलरेडी स्टडीड फॉर आवर एनवायरनमेंट चैप्टर अगेन, दैट इज अ कंसर्न, दैट इज द ओजोन लेयर इज बीइंग डिप्लीटेड, हाउ इट इज बीइंग डिप्लीटेड एंड व्हाट आर द वेरियस कॉजेज, व्हाट आर द वेरियस रीजंस फॉर इट्स डिप्लीशन. सो वी हैव टू स्टार्ट विद इट, राइट. दिस इज द नेक्स्ट टॉपिक, ओजोन लेयर depletion. For your fair notebooks, you will be writing a question, write a short note on ozone layer depletion. In that note, you will be writing all what we are going to discuss here, right? First of all, what is ozone? Ozone hai kya? That is like oxygen. This is also another component of the air. That is ozone. Theek hai? But ozone layer is present all around our Earth surface. And this ozone layer prevents the Earth's surface from the harmful UV radiations of the sun. ठीक है, ये ozone है क्या? This is a layer, ozone layer. For example, let's say मैं ये थोड़ा hypothetically diagram बनाती हूँ. This is the surface of the Earth, right? Around this there is a layer which is a thick layer, a thick band type of a structure around the Earth. That is ozone layer. Okay, so this is ozone layer that is not thin or thick, आप इसको confuse नहीं कर देना. It is all same around all the Earth surface at a particular level of the atmosphere, right? It is said that it is approximately, not very far away, but it is approximately 19 to 50 kilometers. It's very nearby, right? 19 to 50 kilometers away from the Earth's surface, right? What is the role of this? What is the use of this or a benefit of this? This basically prevents the Earth's surface from the harmful UV radiations of the sun. जो harmful वाले हैं, सारी नहीं, कुछ एक radiations तो Earth के अंदर, sun की जो है वो Earth surface पे reach करेंगी. Obviously हमारे पास पहुंचती है sun radiations, but the ones which are harmful, they are reflected back. That is prevented by the help of the, with the help of the ozone layer. Okay. So those which are reflected back, they are the UV radiations. The ones which we get, they are the sun radiations, which are beneficial for the Earth and the life existing on it. Got it? Clear? This is the shield, that is ozone layer. How this ozone is being made in our environment? हमारे around, हमारी air में, हमारी surroundings में, ये ozone बनता कैसे है? Oxygen जो है, that is oxygen that combines with the nascent oxygen. You write O in brackets, that is nascent oxygen. You know this is oxygen atom, that is O2. दो oxygen के ये जो electrons की configuration के साथ आप mixing कर देते हो and you make a bond and you make a stable structure called as O2, है ना? But after that, this is one alone which is having the ionic, you can say imbalanced. ठीक है, so this is called as nascent oxygen. इसको क्या बोलते हैं? Nascent ऑक्सीजन. क्लियर? ओ रिटन इन ब्रैकेट, साथ साथ लिखते रहो. नेसेंट ऑक्सीजन, ऑक्सीजन व्हेन इट मिक्सेस अप विद द नेसेंट ऑक्सीजन, इट फॉर्म्स अ मॉलिक्यूल ऑफ O3. दैट इज व्हाट दिस इज, ओजोन. सो फ्रॉम वेयर इट हैज बीन फॉर्म्ड? फ्रॉम द ऑक्सीजन ओनली, है ना? बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ ऑक्सीजन with the nascent oxygen, ozone is formed. And a reversal happens when there is the light's presence during the day, the ozone splits back into the oxygen and nascent oxygen, and the process is called as photolysis. Lysis means tootna, breakdown. Haji? Morning mein. Photo means light and lysis means tootna. Light ki presence mein tootna, O3 jo hai wo toot jata hai, breakdown hota hai, back into O2 and nascent oxygen. So this is a kind of a cycle, hai na, natural jo biogeochemical cycles, jaise hum logon ne 9th vagera mein hum padhte hai, there was a chapter. So this is also in a cyclic phenomena. One is breaking down, forming the other two. These again join up to form this O3. So this is balanced. In the environment, this is already balanced. These processes are going on and on since years. Okay, but now because of the human activity, these are being depleted, right?
So what are the reasons or what are the causes for ozone layer depletion? What are the reasons? As I told you, it is because of certain of the activities. These are being depleted. Ozone is being depleted. What are these reasons? As we know, here on the Earth's surface, we run so many vehicles. And our vehicles, our vehicular exhaust is very much. एक रीजन हमारा व्हीकल्स हैं जिनमें से बहुत ज्यादा गैशियस एग्जॉस्ट निकलता है. दूसरा रीजन हमारा क्या है? इंडस्ट्रीज, बिकॉज देयर इज अ ह्यूज अमाउंट ऑफ द पोल्यूशन क्रिएटेड बाय द इंडस्ट्रीज, राइट? क्लियर? अलोंग विद दिस देयर इज हाउसहोल्ड अप्लायंसेस, हाउसहोल्ड डोमेस्टिक अप्लायंसेस, फॉर एग्जाम्पल योर एसीज एंड फ्रिज, रेफ्रिजरेटर्स, है ना? So they have the coolants which are fixed in them. Those coolants, they all release out certain chemicals. Ye vehicular exhaust hai ya ye industries hai, they are giving out the carbon dioxide to this environment, right? Carbon dioxide is acting as a greenhouse gas. It is not for the ozone layer depletion, but it is greenhouse gas. Along with this, sometimes kya hota hai ki hamari jo air hoti hai na, jaise ye first exhaust hai, ठीक है? फर्स्ट एग्जॉस्ट का मतलब क्या होता है? फर्स्ट टाइप ऑफ द पॉल्यूटेंट विच इज गिवन बाय द सोर्स, ठीक है? तो फर्स्ट एग्जॉस्ट को हम बोलते हैं प्राइमरी पॉल्यूटेंट. कई बार क्या होता है, प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स बहुत देर तक पड़े रहे हमारे एयर में, तो उनमें रिएक्शन आ जाते हैं, लीडिंग टू मोर हार्मफुल सेकेंडरी पॉल्यूटेंट. ओके, सो दीज आर ऑल्सो रिलीजिंग आउट सर्टन पॉल्यूटेंट्स, बट द मेन इज द हाउस होल्ड, दैट इज अ मेजर कॉज. एंड बिकॉज ऑफ दिस हाउस होल्ड थिंग्स लाइक द refrigerators are there or the ACs are there, even your air conditioners are there, even your perfumes and deos, they also, when you spray it on the skin, you feel so cool, hai na? Kitna thanda lagta hai usme. They are also added with certain coolants, that are the substances which create the cool effect. Okay, then there are perfumes and deos from the household. Perfumes and deos are there. Then there is paint fumes. Paint करवाते हो आप, fumes निकलते हैं उसमें से, है ना? जैसे आप डीओ स्प्रे करते हैं, डीओ बॉटल से, वन यू गेट इट ऑन योर स्क्रीन एंड समथिंग दैट ऑल्सो गोज आउट, है ना? दैट इज इन द फॉर्म ऑफ द वेपर्स, दैट आर द फ्यूम्स ऑफ द डीओ एंड द परफ्यूम्स, है ना? तो वो फ्यूम्स हैं या पेंट फ्यूम्स हैं? पेंट फ्यूम्स क्या है? जब आप पेंट नया नया कराते हो, कितना अच्छा वो उसमें से खुशबू सा निकलता है ना? पेंट का स्मेल होता है उसका, है ना? वो क्या है? वो उसके फ्यूम्स है, ठीक है? ये सब चीजें अल्टीमेटली कहाँ जा रही हैं? ऑल द कूलेंट्स दैट विच आर एडेड टू दीज थिंग्स दैट आर गिविंग आउट सीएफसीज के ये दो रिसोर्सेज एंड परफ्यूम्स डीओज वगैरह में से निकल रहे हैं, दैट इज द एरोसोल्स, ठीक है? Aerosols are also removed out from these components. Clear? CFC stands for the chlorofluorocarbons. Okay. CFCs, chlorofluorocarbons. So from your household, there is one release of CFCs. Another, there is a release of aerosols. Both of these harm the ozone layer a lot. Direct harm is there for this on the ozone layer, thereby just shedding off this layer, and we call that shedding off or the thinning of this layer as the ozone hole. ठीक है, ये नहीं है कि पूरी तरह से clear हो गई, ठीक है? पूरी तरह से clear कैसे होगा अगर मैं इसको पूरा ऐसे ही रेस कर दूं? पूरा clear, अगर ऐसा पूरा क्लियर हो जाता तो ओजोन अभी तक हमारे सरफेस पे रीच कर चुकी होती और बहुत ज्यादा हार्म हो चुका होता, ठीक है? लेकिन ये पूरी तरह से ऐसे नहीं है, दिस इज ऑल थिन्ड आउट, ठीक है? सिर्फ थिनिंग हुआ है. थिनिंग मीन्स शेडिंग ऑफ हुआ, हल्का सा वहां से छट गया है, थिनिंग हो गया है, जिसको हम बोलते हैं ओजोन होल. बिकॉज ऑफ दीज थिंग्स देयर इज ओजोन होल, दिस इज ओजोन होल. जहां थिनिंग किया है हमने, that area, that zone, that is called as ozone hole. It is not a clear hole, but it is thinning of the ozone layer.
थिनिंग, थिनिंग मीन्स पतला हो जाएगा, ओजोन लेयर छट जाएगा वहां से. गॉट इट? क्लियर? सो दिस इज द कॉज दैट आर द सीएफसीज एंड द एरोसोल्स मेजरली ऑब्टेन्ड फ्रॉम द हाउसहोल्ड अदरवाइज एज सेकेंडरी पॉल्यूटेंट्स फ्रॉम द एयर एज वेल. ओके, दीज आर द सोर्सेज ऑफ सीएफसीज एंड द एरोसोल्स. From where we are getting these CFCs and aerosols. Now, what can be the effects of this ozone layer depletion? इसका इफेक्ट क्या होगा हमारे ऊपर? अगर ओजोन लेयर जो है वो एंटर कर जाती है अर्थ सर्फेस पे, what will be the effect? Yes. Greenhouse gases हैं, primary pollutants होते हैं ये, ठीक है? These are primary pollutants are the ones which are obtained from the first source, pollutants obtained from the first source. ठीक है, जैसे vehicles है, vehicles है as such हमारे पास emissions carbon की आती है, ठीक है? Carbon fully burnt, carbon less burnt, है ना? Carbon monoxide की form में हमारे पास vehicle और exhaust मिलता है, ठीक है? Animals respire करते हैं, carbon dioxide मिलता है, industries में से oxides of carbon, nitrogen, sulfur, कितना कुछ मिलता है. So they are all the first, can say pollutants. They are all counted to be the primary pollutants. But after that, they undergo the several reactions by themselves. अपने में ही reactions हो जाती है उनकी, and that is what they are, that is called as secondary pollutants. Okay? हाँ जी, clear? So these are the causes. Now what can be the effect of the ozone layer depletion? If the harmful UV radiations that makes an entry to the earth surface, ये harmful UV radiations इन जो holes बन रहे हैं यहाँ से enter हो सकती हैं, क्योंकि जैसे जैसे ये सारा कंडीशंस बढ़ती जाएंगी, सीएफसी एरोसोल बढ़ता जाएगा, अल्टीमेटली वो रिएक्शन दे रहा है ओजोन के साथ, ओ3 के साथ, ठीक है? जो अभी हमने यहाँ लिखा था, ठीक है, ओ3 के साथ रिएक्शन आएगा, उसका केमिकल नेचर चेंज हो जाएगा, एंड अल्टीमेटली इट इज नॉट एक्टिंग एज एन ओजोन एनी मोर, है ना? तो जब ये ओजोन की तरह ही एक्ट नहीं कर रहा, तो ये ब्लैंकेट की तरह भी एक्ट नहीं करेगा, एंड हेंस अलाउइंग दीज यूवी रेडिएशंस टू पास इनटू द सर्फेस ऑफ द अर्थ. And when these UV radiations comes into the contact of any living organism, जैसे हम हैं, तो वहां direct जो एक बहुत बड़ा effect आता है, that is mutations. What are mutations? Mutation may happen. What is mutation? It is a sudden, discontinuous variation. It is a sudden, discontinuous variation. Sudden means a very quick reaction is made in your body. How? If your skin is exposed to the UV radiation, UV radiation directly reaches to the genes level. ठीक है, ये इतनी harmful है हमारे लिए, हमारी skin को cross करके, हमारे cells को cross करके, nuclear membrane को cross करके, सीधी हमारे chromosomes के ऊपर, genes के ऊपर जाएंगे, और वहां जाके ये genes की pairing को ही change कर देती. आपके एक normal characters हैं, ठीक है, आपका एक फेस है, आपका स्किन का टेक्सचर है, ड्राई है, ऑयली है, जैसा भी है ना? यू आर हैविंग द स्मूथ स्किन बिकॉज यू आर, पीपल आर ऑल यंगस्टर्स एंड ऑल, बट द ओल्ड एजेस दे हैव द सर्टन रिंकल लाइक स्ट्रक्चर, है ना? उनका स्किन जो होता है वो लूज हो जाता है. बट वॉट इफ यू आर एक्सपोज टू द यूवी रेडिएशन, इमीडिएट इफेक्ट विल बी म्यूटेशन. आपका स्किन का टेक्सचर चेंज हो जाएगा, सीधा जीन जो है वो चेंज कर देती है उसको, ग्रेइंग ऑफ हेयर होना शुरू हो जाता है. अगर ग्रेइंग ऑफ हेयर मतलब हेयर्स के जीन के ऊपर अटैक हुआ, तो वहां पे इफेक्ट आ जाएगा, स्किन पूरी रिंकल्ड हो जाती है. मतलब अ यंगस्टर विद ओनली 15 टू 16 इयर्स ऑफ एज इज हैविंग द स्किन लाइक दैट ऑफ 80 टू 90 इयर्स ऑफ एज पर्सन. ठीक है, तो ये सारी चेंजेस आती हैं, दैट इज अ सडन चेंज, पर चेंज ऑन द जीन. ठीक है, तो जीन्स में जब ये चेंजेस आ जाती है, तब हम वहां पे बोलते हैं दैट इज दीज आर द चेंजेस विच आर वेरी मच हार्मफुल टू अस. ऑब्वियसली हमारे करेक्टर भी बिगाड़ रही है, है ना? तो दैट इज वेरी मच हार्मफुल टू अस, यूवी रेडिएशन, राइट? क्लियर? सो दिस इज वन बिगेस्ट लॉस टू द ह्यूमन और टू द अदर लिविंग ऑर्गेनिज्म. देन दिस ऑल्सो क्रिएट्स अ सर्टन लॉस टू द प्लांट्स वेजिटेशन. यू कैन राइट दैट इज अ लॉस टू द वेजिटेशन, ऑल्सो टू द एनिमल लाइफ, नॉट जस्ट टू द ह्यूमंस बट टू द वेजिटेशन एज वेल एज द लॉस टू द animal life as well. These UV radiations, if they come in contact with the plants will not survive anymore, है ना?
दे विल बी ऑल लाइक बर्नड नहीं हो जाते, बट ये ऐसे हैं नॉन फंक्शनल से हो जाएंगे, ठीक है, इमीडिएट जैसे खत्म हो जाती है उनकी फंक्शनलिटी, ठीक है। सिमिलर इज विद द एनिमल्स, एनिमल्स के जीन्स जो हैं वो चेंज हो सकते हैं, एनिमल्स के करेक्टर्स जो हैं वो डिस्टॉर्ट हो सकते हैं, ठीक है, बिकॉज ऑफ दीज हार्मफुल यूवी रेडिएशन। क्लियर? सो दिस इज द causes and the effects of the ozone layer depletion. What prevention can be take place here? What preventions can be added to it? Sab mein character distortions ho jati hain, plants will not be fit and fine anymore and they will be just like you can say droop down ho jayenge, wilting ho jayega, aisa, theek hai? Haan ji, what can be the precautions added to this? Haan ji? प्लांटिंग मोर एंड मोर द प्लांट्स को ज्यादा से ज्यादा ग्रो करना चाहिए, हाउस होल्ड चीजें जो हैं इनका यूजेज कम करना चाहिए, है ना। एयर कंडीशनर्स अब शुरू हो गए हैं, पहले कूलर्स डेजर्ट कूलर्स जो होते थे वो भी सिंपल चलते थे और लोग जिंदा ही रहते थे तभी, है ना, बट नाउ इट हैज बीन जस्ट अ यू कैन से लाइफ स्टाइल टाइप ऑफ अ थिंग कि मतलब हमें शो करना है ना, ट्रेंड, यस। सो दैट इज बिकॉज एयर कंडीशनर्स आर सो प्रेजेंट एंड दैट इज ऑल्सो अ फीचर कि एक घर में सिर्फ एक एक एसी नहीं है, वहां पे जितने रूम है उतने एसी, है ना, और हर एक को इंडिविजुअल रूम चाहिए, हर एक को इंडिविजुअल अपना एसी चाहिए, सो दैट इज ऑल्सो बैड, राइट। वी शुड हैव द मिनिमाइज यूज ऑफ दीज एयर कंडीशनर्स, एसीज, देन परफ्यूम्स एंड डीओस दैट शुड बी एलिमिनेटेड, यू शुड हैव द प्रॉपर बाथ विद द वॉटर एंड सोप एंड ऑल, सो दैट दीज थिंग्स आर नॉट रिक्वायर्ड एट ऑल, ओके। So this is perfumes and deos can be eliminated. Paints are also like very often you should not go for painting and everything to your homes. When it is a big area, paints are always taken like after 10 to 15 years of the मतलब paint के जो साल होते हैं वो 10-12 साल निकल जाते हैं फिर कोई घर पे करवाता है. So that is a good practice. Similarly, refrigerators are to be used throughout the day. यहाँ आप elimination कुछ नहीं कर सकते, बाकी चीजें जहाँ possible है वो करनी चाहिए. Even प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स जो जनरेट हो रहे हैं उनकी भी हमें यूजेज जो है उनके सोर्सेज की वो कम कर देनी चाहिए ताकि हमारे पास प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स भी कम यूज हो, राइट। सो दीज आर सम ऑफ द प्रिवेंशंस, सो दिस वाज ऑल अबाउट द ओजोन लेयर डिप्लीशन। सो अ नोट ऑन ओजोन लेयर डिप्लीशन विल इंक्लूड व्हाट इज ओजोन लेयर, व्हाट इज इट्स रोल, हाउ इट इज मेड, कॉजेस एंड इफेक्ट्स, राइट। क्लियर? नाउ द लास्ट topic of this chapter, that is solid waste management. Solid waste management. Solid waste management. As the population is increasing a lot, our needs are also increasing a lot. Solid waste management. There is a big problem of managing the waste in our societies, right? Even in Jalandhar locality only you will see, Jalandhar mein hi agar aap dekhen to bahut sare aise areas aapko milenge where there is a, you can say, a big pile of all this waste which is just road side pe ikattha kude ka dher laga dete hain, yahan alag areas plots mein log aake fenk dete hain jo khali plots hai, hai na? So that is a bad manner and that is a bad practice, right? There are certain of the features or certain methods by which this solid waste can be managed and there should not be any of the harm to the public as well, theek hai, dusre logon ko, animals ko, plants ko, in cheezon ka harm bhi nahi hona chahiye, humne dono cheeze dekh li, theek hai. Ab yahan pe in management skills mein hamare paas first aata hai ek method, there are certain methods. What are the methods? A traditional method was there, that was of open dumping and we are still on this, है ना, हम अभी ट्रेडिशनल मेथड पे ही चल रहे हैं, दैट इज ओपन डंपिंग ओनली. ओपन डंपिंग मींस टू थ्रो द वेस्ट एज सच इन द ओपन एरियाज, बट व्हाट आर द ड्रॉबैक्स ऑफ दिस ओपन डंपिंग, आर देयर एनी ड्रॉबैक्स? यस ऑफ कोर्स, एनिमल्स दे कैन हैव द चॉकिंग, यस, बिकॉज दे ईट अप दोज वेस्ट फूड मटीरियल्स, अलॉन्ग विद इट दे ऑल्सो कंज्यूम द प्लास्टिक्स, यस, और हाँ, दैट इज ऑल्सो सीवरेज जो हमारी है वो ब्लॉक हो जाती है बिकॉज ऑफ दीज वेस्ट आफ्टर रेनफॉल इज देयर. सॉइल जो है वो पॉल्यूट हो जाएगी बिकॉज ऑफ द प्रेजेंस ऑफ द प्लास्टिक्स इन द ओपन डंप्ड मटेरियल.
If the rainfall is there, that is all washed off from the roads. Also, if it is being kept there on the roadside, there will be a lot of smell and also many of the flies. They will be giving birth to more of the flies there. And the flies, they carry their pathogens. They carry the pathogens from one place to another. है ना, तभी हम कहते हैं ना हमें अनकवर्ड फूड नहीं खाना चाहिए, कवर्ड फूड खाना चाहिए. सो देयर इज अ बिग, यू कैन से इफेक्ट, दैट इज अ बिग एंड अ डेंजरस इफेक्ट ऑफ ऑल दीज. स्मेल आती है और फ्लाइज की वजह से हमारा जो फूड है कंटेमिनेट हो सकता है. प्लस वन मेजर थिंग, द लैंड इज बीइंग वेस्टेड. उतना एरिया वेस्ट है, आप वहां पे कुछ कर नहीं सकते, है ना. सो ऑल दोज आर द वेस्ट ऑफ द और द ड्रॉबैक्स ऑफ द डिसएडवांटेजेस ऑफ द ओपन डंप. Got it? Right. After this, there is just a solution to this open dumping. There was second method, and that method is landfilling. What is this method? Landfilling. As the name is saying, we are to fill the land. Let's say we have a particular area which was all vacant. There was a big ground, or there is a big, you can say, plot which is vacant. है ना, कोई घर नहीं बना रहा उसपे. तो यहाँ पे क्या है, हमने क्या करना है, सिंपल जो म्यूनसिपैलिटी वाले लोग हैं या वो कर सकते हैं. तो हम क्या करेंगे यहाँ पे, सिंपल क्या है, इस लैंड सरफेस में एक खड्डा खोद दिया जाएगा. ठीक है, देयर विल बी लाइक अ एक डंप एरिया बना दिया जाएगा जहाँ पे डंपिंग कर सकते हैं. ठीक है, अब क्या करना है, लैंड फिलिंग के लिए आपको जो प्लास्टिक वेस्ट है उसको और जो हमारा ऑर्गेनिक वेस्ट यानी जो खाने पीने का वेस्ट है, ठीक है, उनको दोनों को अलग अलग सेपरेटली लैंडफिल में डालना पड़ेगा. ठीक है, लेट अस से वी आर यूजिंग द बायोडिग्रेडेबल वेस्ट हेयर इन द फर्स्ट लैंडफिल. सो ऑल द वेस्ट व्हाट वी हैव जनरेटेड थ्रू आउट द डेज, दैट इज ऑल केप्ट एंड इट हैज कंप्लीटली फिल्ड इन दिस पर्टिकुलर एरिया. डाल दिया. ठीक है, अब यहाँ क्या किया जाएगा, गार्डन सॉइल थोड़ा लिया. ये कौन सा वेस्ट है, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट. ठीक है, अब इसमें हमने क्या किया, थोड़ा सा हमने गार्डन सॉइल लिया, उसको डाल दिया इस पे. प्लस हमने साथ में पानी लेना है, वो स्प्रिंकल कर देना है इसके अंदर. ठीक है, मिक्स कर दिया सारे को अच्छे से, राइट, एंड देन कवर इट विद द अनदर लेयर ऑफ द सॉइल लाइक दिस, राइट. आफ्टर अ फ्यू डेज और आफ्टर फ्यू वीक्स वी विल सी दैट ऑल दिस मटीरियल हैज बीन टर्नड आउट इनटू द मैन्योर्स बिकॉज ऑफ द अर्थ वॉर्म जो हमने गार्डन सॉइल ऐड किया था. कंपोस्ट बन जाएगा इसके अंदर, है ना, बायोडिग्रेडेबल वेस्ट था ये वाला लैंड जिसके अंदर कंपोस्ट तैयार हो चुकी है. इज इट नॉट सुटेबल टू ग्रो द प्लांट्स ओवर हियर, यस. तो हमारी दो बड़ी प्रॉब्लम्स यहाँ से खत्म हो गई, एक हमारा वेस्ट मैनेज हो गया, ठीक है, दूसरा हमारा लैंड यूजेज में आ गया, है ना. हम इसको एग्रीकल्चरल फील्ड की तरह एक्ट कर सकते हैं. इवन अपने ही घर के पास में अगर कोई प्लॉट्स ऐसे हैं, हम लोग वहां पे भी ये ओपन डंपिंग करते रहे, नॉट सॉरी ओपन डंपिंग, दिस लैंड फिलिंग करते रहे, तो वहां पे हम अपने लिए वेजिटेबल्स ग्रो कर सकते हैं, है ना. जो किचन गार्डन्स मम्मियां बनाती हैं, छोटे छोटे बनाते हैं, वहां पे आप अगर कोई आसपास में कोई प्लॉट खाली है, एंड इफ इट इज नॉट बीन यूज, देन यू कैन हैव द परमिशन एंड यू कैन यूज इट फॉर द किचन वर्क. लाइक आप उसमें वेजिटेबल्स, खुद का फूड जो है वो ग्रो करें, ताजा और अच्छा हेल्दी फूड खाएंगे आप. ठीक है, सो दैट इज दिस एरिया इज गुड फॉर द एग्रीकल्चरल पर्पसेज. ऑल्सो अदर थिंग्स लाइक बैड स्मेल, हाउस फ्लाइज, वेस्टेज ऑफ द लैंड, ये सारे ड्रॉबैक्स खत्म हो गए हैं, है ना. सिमिलरली अगर अब हमने यहाँ पे नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट डाला है, लेट्स से यहाँ पे इसके अंदर हमने नॉन बायोडिग्रेडेबल वेस्ट, प्लास्टिक वेस्ट, बॉटल्स, रैपर्स, ये सब चीजें डाल दी. नाउ इट इज ऑफ नो यूज, दिस कांट बी डिग्रेडेड इवन, है ना. But we can floor it up with the cemented flooring. हम इसके ऊपर, इस एरिया के ऊपर जब ये पूरी तरह से फिल हो गया, सीमेंटेड फ्लोरिंग कर सकते हैं. सीमेंटेड फ्लोरिंग से क्या होगा, दिस कैन बी फर्दर यूज फॉर बिल्डिंग पर्पसेस. इसके ऊपर घर बन सकता है, ठीक है, इसके ऊपर क्या कहते हैं, छोटा सा कोई ऑफिस वगैरह अगर किसी ने बनाने हो वो बन सकते हैं, बिल्डिंग बन सकता है छोटा सा. ठीक है, सो दिस लैंड कैन अगेन बी सीमेंटिंग, अगर हमने इसकी फ्लोरिंग कर दी तो दिस लैंड कैन अगेन बी यूज, एंड इट इज ऑल्सो द वेस्ट हैज बीन मैनेज्ड, ऑल्सो इट इज नॉट एनी मोर नाउ गोइंग टू डिस्टर्ब आवर लाइवलीहुड. ठीक है, हमारी जो डेली रूटीन्स है, जैसे ये सीवरेज बंद हो गया, रोड साइड पड़ा है, गंदा लग रहा है, बीच में आता है कई बार ड्राइव करते हुए,
रास्ते पे जा रहे हो और सामने से कोई लिफाफा आ गया, है ना? सो दैट इज हाउ बैड इट इज, राइट? एंड दैट इज ऑल द थिंग्स विल बी ऑल कैन से सॉल्व आउट, ठीक है? नॉन बायोडिग्रेडेबल प्लास्टिक वेस्ट, ओके, बट प्रोवाइडेड इसके ऊपर हमने सीमेंटिंग फ्लोरिंग करना, ठीक है? सीमेंटेड फ्लोरिंग, हाँ, तो कुछ साल नहीं ना कर सकते हैं, बिकॉज वहां पे सॉइल का क्या रहता है कि वो अंदर धंसती जाएगी, ठीक है? जहां जहां उसको जगह मिलेगी वहां वहां धंसती जाएगी, बट अल्टीमेट तो एक लेवल मिल जाएगा ना, तो उसको हम सीमेंट कर सकते हैं, ठीक है? दैट कैन बी यूज फॉर इवन द रोड पर्पसेस ऑल्सो, रोड्स भी बनाई जा सकती है उसपे, ठीक है? ये तो पुराने जमाने से चलता आ रहा है लैंडफिल, अदरवाइज अब तो बहुत अच्छे से लोगों ने और नवी नवी चीजें निकाली हैं जिसमें प्लास्टिक्स को ब्लेंड कर दिया जाता है दूसरे केमिकल्स के साथ, एंड दैट इज लाइक जैसे वो लुक डलती है ना रोड्स पे, ऐसा वो पॉली ब्लेंड नाम का एक सब्सटेंस है, उससे पूरा रोड्स बनाया जाता है, रोड्स बनाई जाती हैं उससे, एंड दे आर क्वाइट स्ट्रॉन्ग एज कम्पेयर टू दिस, वो जो चंक्स यूज करते हैं अपनी रोड्स बनाने के लिए, है ना? तो दैट इज लोगों ने और रिसर्चेस की हैं हाउ टू वेस्ट, हाउ टू कंट्रोल दिस वेस्ट, हाउ टू मैनेज दिस वेस्ट, एंड इवन इन अ बेटर वे, ठीक है, यूजफुल मैनर. तब भी वेस्ट है बिकॉज वी पीपल आर नॉट अवेयर ऑफ इट, राइट? द मोर द अवेयरनेस विल बी जनरेटेड, द मोर विल बी द वर्क डन बाय द पीपल. सो दिस इज लैंडफिलिंग, अ सेकेंड मेथड. देन फॉर द वेस्ट लाइक प्लास्टिक्स एंड ऑल विच आर अ बिग प्रॉब्लम टू अस, देयर कैन ऑल्सो बी इंसिनरेशन. व्हाट इज दिस इंसिनरेशन? इंसिनरेशन मीन्स टू बर्न द प्लास्टिक्स, बट दैट विल बी अ शॉक टू यू पीपल. इवन प्लास्टिक बर्न करने से तो और ज्यादा धुआं हो जाता है ना, और ज्यादा पॉल्यूशन क्रिएट हो जाता है, बट दिस इंसिनरेशन दैट इंक्लूड्स द बर्निंग ऑफ द प्लास्टिक एंड इट्स प्रोडक्ट्स एट नियरली मोर देन 2000 डिग्री सेंटीग्रेड. मतलब इसमें किल्न्स बनाई जाती है. किल्न्स क्या होती है? ऐसे बड़ी बड़ी फर्नेस ऐसे होती है, एंड द प्लास्टिक्स इज केप्ट एंड दैट इज बर्न्ड, ठीक है? ये किल्न्स है, किल्न होता है ये, फर्नेस को किल्न बोलते हैं. This is termed as kiln. Okay. अब प्लास्टिक्स को बर्न किया जा रहा है एट मोर देन 2000 डिग्री सेंटीग्रेड, एंड वेन एट दिस हाई टेम्परेचर इट विल बी बर्न. जितना प्लास्टिक को बर्न करने पे पॉल्यूशन जनरेट हो रहा है वो भी बर्न होता जाएगा, वो आगे और बर्न होगा, बर्न करते करते इसकी लेयर्स में ये बर्न होता जाता है, एंड वॉट इज एग्जॉस्टेड आउट फ्रॉम द किल्न इज द हार्मलेस गैसेस, ठीक है? All the harmful gases which will be obtained here near to the surface, they will be all further, you can say, इसको और ज्यादा degrade करते जाते हैं, और ज्यादा इसको तोड़ते जाते हैं, और hence जो वापस बाहर मिलेगा that will be all harmless gases. Clear? So this is also one practice, and the last one is the use of 3 hours. अब तो 5 हो गए हैं, but NCERT, I guess, is having 3 hours. What are the 3 R's? Reuse, reduce, and recycle. Okay? So this is to reduce the use of things that which are harmful to us. Uska usage hi kam kar do. Theek hai? Plastic bags hain, unka usage kam kar do. Reuse karo un plastic bags ko. Ek baar ek market se aap ek plastic bag polythene le aaye, usko dobara use karo, wapis fir se market jaoge leke jao. Theek hai? साथ लेके जाओ वही वाला पॉलीबैग, ताकि अगला ना लेना पड़े हमें शॉपकीपर से, है ना? वी कैन यूज इट टिल द टाइम इट इज प्रॉपरली यूज, तब तक इसको यूज करते जाओ. व्हेन इट इज ऑल डिस्कार्डेड, पूरी तरह से खत्म है, डिस्कार्डेड एंड देन गेट अ न्यू वन, ठीक है? वी कैन मेक द बेस्ट यूज ऑफ एनीथिंग दैट इज अवेलेबल टू अस, दैट इज री यूजिंग इट. ओके, लास्ट इज रीसाइकल. रीसाइकल मीन्स at many of the products there is written these are recyclable products, जैसे जूस कार्टन्स होते हैं उसके पीछे लिखा होता है कई बार, ठीक है? तो ऐसी चीजों में अगर recycle लिखा हुआ है तो that should be kept in a separate bin, like not for individual people of our localities, it should be a manner, you can say a method which should be opted by the government. Government should ask कि जो जो चीजों के पीछे recycle लिखा है that should be discarded in this particular bin. ठीक है, डस्टबिन अलग होने चाहिए. जैसे मैंने यहाँ पे बोला, हाउ विल यू सेपरेट आउट द बायोडिग्रेडेबल एंड नॉन बायोडिग्रेडेबल मटेरियल? इट इज अ वर्क एट द म्युनिसिपैलिटी लेवल ओनली,
दैट इट शुड बी सेपरेटेड, ठीक है, पहले से ही अलग अलग बिन्स में डालें ताकि जो उसको बाद में इकट्ठे करने लोग आते हैं उनके लिए भी ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम ना हो इन दोनों चीजों को सेपरेट करने की, ठीक है। सो दिस इज ऑल अबाउट द सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, द वेरियस मेथड्स, देयर drawbacks, their benefits and the uses we have done. So this chapter is finished now, our environment. Any question anyone having?